क्या नाम है आपका? अभी से क्या था? कहाँ से आए हैं? कितनी है? 20 साल 21 साल। तो 20-21 साल की उम्र में ज़्यादातर हम रूटीन को नहीं चेंज करते हैं, सही तरीके से नहीं ट्रीटमेंट लेते हैं। तो मैं ठीक है, कितना परसेंट क्या रिलीफ हुआ है? ट्रीटमेंट के बाद क्या फील हो रहा है, कैसा लग रहा है? पेन पहले से आराम। आराम है? पीछे का जो पेन था आते समय जो बना हुआ था उसका क्या कंडीशन है? उससे ठीक है। ठीक है। कर्वेचर लॉस हुआ है, उसको हम लोग पहले थोड़ा सा कर्व लाएंगे। कर्व लाने के लिए एक्सरसाइज करेंगे डेली, और साथ में एक्सरसाइज करने के पहले थोड़ी सी गर्म पानी और सेंधा नमक से सिकाई होगी। साथ में हम लोग 2 सेशन और देंगे। 2 सेशन में पूरी तरीके से खत्म। कोई दवा खाने की जरूरत नहीं है, किसी तरह का पेन किलर खाने की जरूरत नहीं है। ठीक है। लोगों को रिकमेंड करना चाहोगे अगर कोई आना चाहे इस तरह के पेन से परेशान होके? तो अभी आके बहुत हमको राहत पहले से हुई। बहुत बहुत अच्छा। ये ऑयल रखो, ठीक है, इसको लगाते रहना।